Solomon is the honorable chief guest for the day. He is the director of Johar Dumka. Our chief guest is being welcomed by presentation of bouquet and a shawl. God's assisting power and his presence in all our endeavors. As a sign of appreciation to the Lord of the universe, we will begin the program with the lighting of the lamp. The light dispels the darkness. It guides seeker of truth and wisdom. And above all, it symbolizes God's omnipresence. May I request Father Principal to kindly usher the chief guest on the dais and inaugurate the occasion by lighting the lamp. I call upon Father Nirmal Raj, Secretary of St. Xavier's Collegiate School, Maharu, Ms. Srishti Rahul, Class 9 student, and Guardian Representative Sunil Kisko. The prayer dance titled Hey Prabhu is all set to transport you in the realm of heavenly bliss. Prayer dance, Hey Prabhu.
हम दिल से सबका स्वागत हम करते हैं स्वागत करते हम स्वागत करते हम दिल से सबका स्वागत हम करते रूप में महक उठी खुशबू फिजाओं में देव पधारे अतिथि रूप में महक उठी खुशबू फिजाओं में मिलके करे सबका दिल से स्वागत करते हम दिल से सबका स्वागत हम करते हैं स्वागत करते हम स्वागत करते हम दिल से सबका स्वागत हम करते Father Charles to give the school report. School secretary Father Nirmal.
principal in Xavier's College, Brother Stephen, sisters, brothers, teachers, and my dear parents. St. Xavier's Collegiate School was started on 9th of April 2014 with 10 students in class 6 and 11 students in class 7. The spade work was done by Father Arul S.J., supported by Father Deepak Kirti S.J. as a teacher. In the month of June, Father Alban May S.J. took up as the principal of the school. In this year, classes LKG, UKG and class 1 were added. In June 2015, Father Charles Koto S.J. joined the school as a teacher and student counselor. In June 2016, he took up the responsibility of the principal. At the beginning of this academic year, the vacant classes of 3, 4 and 5 were filled with new admissions. The school is still in its infancy stage. This year, the school celebrates the third year of its existence. St. Xavier's Collegiate School is established by Dumka Raikan province of the Society of Jesus. It is administered and run by Jesuits of Santa Society, a minority Christian society registered under the Society's Registration Act 1860, having its headquarters in Dumka. It is a private Christian minority school receiving no grant from the government. The medium of instruction is English. Hindi, however, occupies a vital place in the curriculum and is taught daily. The academic curriculum comprises of English, Hindi, mathematics, science, social studies, environmental education, computer science, physical education and general knowledge. Development of healthy attitudes, moral and spiritual values are given great importance and are regularly imparted to the students through the teaching of moral values. Hence, the school aims at the total development of the whole human person through liberal and scientific knowledge, character formation and physical training. The academic year of 2016 began with 275 students enrolled in the school admission register. The school follows the CBSE pattern of education. In this pattern, we have completed all the formative and summative examinations except the last one, which is to come at the end of the month. In the beginning of the academic year this year, three new lady teachers were added to the teaching staff of primary and to the high school, respectively. In June 2016, four Franciscan sisters of the St. Aloysius of Gonzaga congregation from the south joined the school staff. Two trained sisters teach in the high school and two in the primary. Among the co-curricular activities this year, we conducted a spelling contest, quiz competitions, annual sports, a rangoli competition for high school girls, chart making, a science exhibition, a drawing competition, and tableau. This year, the first batch of class 9 students are registered for class 10 exams from an affiliated CBSE school. As the school building was under construction, the high school section conducted the classes in the science block of St. Xavier's College for 9 months. As the extension of the high school wing was ready, we shifted the high school to where it belongs. The school buses are available to transport the children coming from Dumka and Lonihat. Availing a better facility this year for girl child education, we have opened a hostel for girls from class 6 up to degree studies. Papers are getting ready for NOC. It will then seek affiliation with the Central Board of Secondary Education, New Delhi, for conducting the secondary and higher secondary examinations. It is said, the old men see visions and young men dream dreams. Let us strive to make St. Xavier's School
a center of excellent learning. Let us build this dream together. We wish and pray that the vision, mission and dream of Jesuits of Dumka Rising Province to make St. Xavier School a center of excellent learning may one day come true. Thank you. I-N-G-O, and Bingo was his name, oh. There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name, oh. N-G-O, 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 and Bingo was his name, oh. Farmer had a dog and Bingo was his name, oh. G-O, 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 and Bingo was his name, oh. There was a farmer had a dog and Bingo was his name, oh. Oh, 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 and Bingo was his name, oh. There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name, oh. And Bingo was his name, oh. Great job! Well done to our younger students. And now it is time for the English kid. There is a real moral message to be heard here. It is about one of the most important words in English language, kindness. In a faraway kingdom lived a ruler named King Kindness. He always saw kindness and fairness to all people, no matter their status in life. He was well liked and had many friends. On one royal morning, fellow guards, how are you this lovely morning? Just fine, your majesty. Thank you for asking, sire. So, what is on the agenda this morning? A shepherd has a problem and would like to speak to you. Please show him in. My good fellow, take your time. Just taking care of my kingdom ship, that is all. I will. Thank you, your majesty. You are so kind. Next. Your majesty, this slave was called running from his master. What do I do? Please bring in his master. Well, our royal one, he was asking for more grain to feed his slave family. I of course said no. Why does the slave family deserve more grain? It would only take away from the rich. Is this true? You're going to let the slave speak. They don't have the right. They do in my kingdom. Now say, is this true? Yes. O king, my family was hungry. We have worked in the field, but never received enough grain for one day's meal. I was running away to try to save my family from starvation.
I am very disappointed. Your slaves are here to serve you, yet you don't show any kindness in sharing grains to them. I grant your slave freedom from you and as much grain they need to serve their families. But, King, that would be over half my property. Please reconsider. No, this is final. Maybe next time you will show more kindness in your decision. As the year passed, the king continued to show much kindness in all his decisions. At a very ripe old age, King Kindness died. Unfortunately, King Kindness only had one heir, that was his nephew, King Minos. He took over the kingdom and treated the people poorly without any kindness. He had few friends, if any, and many enemies. And on one royal morning, God, where is the good for nothing? God, yes, sire. What problem awaits me today? Well, sire, I glad you are because. Just tell me already. A shepherd is here to speak to you about a problem. He is. Just show him and let's get this over with. Oh, your majesty, I am in great need of your help. Who is that? My sheep will soon run out of grazing area and they will seriously die of starvation without more land. And what do you expect me to do? Give you land? Ha ha ha! I love this separate land! Ha ha ha! How ridiculous! It is your problem now, go! But King, please, I need your help or... Go, you tell me! God, take him away! I absorb me a mighty king, just giving a land away. Ha ha ha! Never! Next! I was only running away to find food for my family. Please, not prison. Please, sire. My family is wire. They need your help. Did I say speak? Did I just hear a slave speaking to me? The king of all the land. Slave speaking to royalty. Have you lost your mind? You're not worthy to kiss the ground. I walk on it. God, take him away immediately. But, sire, you do not want to hear the whole story. Have I not made myself clear? He is a slave, now take him away. What do I put up with that God? Don't you want to hear the whole story? If I want to hear the whole story, I would have asked to hear the whole story. What I put up with that God? Don't you want to hear the whole story? Around her. King Minos continued to treat people in this way. He only got meaner and meaner. It caused the people to lose hope in their kingdom and they started to move away, only leaving the old and weak who were unable to move. His kingdom was growing smaller and his enemies were growing larger. Then on yet another royal morning. Oh King, bad news, bad news. It's just terrible and horrible. Just tell me I'm ready. There is an army marching in from the north to take over your kingdom. What should we do? Just gather up my army. But King, I am only your army. Then gather up my people to form an army. What people, sire? The only people in our kingdom, they are old and weak. The rest have moved away. Oh, what do? I will lose my castle. I will lose my lands. I will lose my kingdom. I will lose everything. And you lost me also. Oh no! King, we are taking over this kingdom and now you are our prisoner. Oh, where is my army? Where is my people? Please let me go. No.
Oh.
ওইতেম ভুলামে না নিচ লোক তরে নিচ লোক তরে লিবই লবই ঝিলিয়ে মারা আমে মিনি লোকানা দি চেহারা লিবই লবই ঝিলিয়ে মারা আমে মিনি লোকানা দি চেহারা It is a duet dance by boys titled Tum Mile. Okay.
कभी हाय कभी हाय कभी बाय कभी आए कभी जाए कभी क्यों कभी वाई कभी यस कभी नो कभी हाँ कभी ना रानी ये भी कोई बात है चार दिन की चांदनी है फिर कल रात है कल जाएगी ये जवानी सोचने की बात है Secretary, Father Charles, St. Xavier's School Principal, Father Carter, Father Stephen, St. Xavier's College Principal, fathers, sisters, teachers, my dear parents, ladies and gentlemen, I indeed congratulate St. Xavier's College School Maharo for the wonderful growth that they have come to exhibit here in front of all of us. मैं एक दो बात आपके समक्ष हिंदी में रखना चाहता हूं. सेंट सेवियर्स कॉलेज स्कूल ऐसे पद चिन्हों में चलता है जिसकी विकास पिछले 500 साल का रहा है.
सेंट जेवियर स्कूल सिर्फ दुमका का नहीं पूरे विश्व का एक बहुत बड़ा संस्था की एक बाग है। हमारे देश के आज के वित्त मंत्री अरुण जेटली सेंट जेवियर स्कूल के अलमुनाय हैं। हमारे कलाम साहब जिनको हम मिसाइल मैन कहते हैं वो भी सेंट जेवियर स्कूल सेंट जोसेफ स्कूल जिसका बाग सेंट जेवियर का ही है सेंट जोसेफ कॉलेज त्रिचरापल्ली के अलमुनाय हैं। और ऐसे बहुत ही हम जिनका नाम ले सकते हैं जो सेंट जेवियर कॉलेज की परंपरा से आकर देश विदेश हमारे दुनिया के लिए हमारे मानव समाज के लिए योगदान देकर आज इस सेंट जेवियर स्कूल का और भी रोशन कर रहे हैं। तो इसलिए यहाँ दुमका के लिए एक गर्व की बात है कि हमारे बीच में सेंट जेवियर स्कूल पिछले 4 साल से यहाँ के लोगों के लिए यहाँ के बच्चों के लिए यहाँ स्थापित किया गया है। ये हमारे लिए गर्व की बात है माई। इसलिए इस सराहनीय पूरे यहाँ सेंट जेवियर कॉलेज की जो प्रशासन है मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ और यह आशा व्यक्त करना चाहता हूँ कि हमारे झारखंड में झारखंड की इस संतालों की सिद्धकनु की धरती में हमारे सेंट जेवियर स्कूल और भी लोगों के लिए सेवा करते रहें। आप लोगों ने ये छोटा सा ड्रामा देखा काइंडनेस दयालु सेंट जेवियर का जो पद्धति है शिक्षा पद्धति है उसमें 4 पिलर्स है। एक कॉम्पिटेंसी जो क्षमता बोलते हैं, अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं आप तो क्षमता में और भी आगे बढ़ते रहें, चाहे साइंस में चाहे आर्ट्स में चाहे कॉमर्स में चाहे मैनेजर बनके चाहे डॉक्टर बनके आपका क्षमता यहाँ के समाज के लिए एक योगदान देना चाहिए। आप क्षमता में आगे बढ़ते रहें, इसको बोलते हैं कॉम्पिटेंसी। और दूसरा मूल्य है वो मूल की मूल खूंटी है ये मूल पिलर है कॉन्शियंस। यहां हम राजाओं को देखा, ये राजा जो निर्णय ले रहा था वो निर्णय लेने का जो अंतरात्मा की जो क्षमता है उस क्षमता की ओर उन्होंने एक प्रकाश डाला। तो इसलिए यहां यीशु संगियों की इस पद्धति में चलने वालों जो विद्यार्थी हैं वो विद्यार्थी एक कॉन्शियंस से और भी आगे बढ़ेंगे। इसका मतलब आपकी अंतरात्मा की जो सुनना उसके लिए आप अपने को चमकता बनाना, ये सेकंड सी है यीशु संगियों की इस शिक्षा पद्धति में। तीसरा सी है कंपैशन दयालुता। आप सिर्फ अपने लिए ना जिए, आप सिर्फ अपने लिए ना जिए, आप इस समाज के लिए जिए, देश के लिए जिए। इसलिए अगर मैं इफ आई एम करेक्ट आई थिंक वन ऑफ द मोटो इज टू गॉड एंड आवर कंट्री। आप गॉड को नहीं देख पाएंगे लेकिन एक दूसरों के चेहरे में हम देख सकते हैं ईश्वर को। तो इसलिए जो बच्चे जो विद्यार्थी सेंट जेवियर स्कूल कॉलेज से निकलेंगे वो अपने देश के लिए जिएंगे, अपना समाज के लिए जिएंगे। और अंतिम पिलर है कमिटमेंट। आप जो काम करें उसको बेहतर करें, आज अच्छा करें और कल और भी बेहतर से करें, अपना दिल से करें, अपना मन से करें, सिर्फ चलता नहीं लेकिन दिल से करें। ये बच्चे जो ड्रामा दिखाए थे उनका इंग्लिश का उच्चारण मैंने सुना था। मैं पिछले 10
15 साल से इंग्लिश कोर्स चला रहा हूं। आई थिंक मैं सोच रहा हूं ये बच्चे सेंट सेवियर्स कॉलेज के बच्चे इतना अच्छा उच्चारण, वो भी क्लास 5 क्लास 6 के बच्चे इतना ऊंचा उच्चारण कर सकते हैं। आई थिंक लेट अस क्लैप देम, लेट अस गिव अ हैंड, चले हम लोग उनके लिए बधाई दे सकते हैं जोरदार से तालियां से। मैं टीचर प्रिंसिपल सबके लिए बधाई देता हूं। तो इसलिए इस चार पिलर को हम लोग खड़े करके सिर्फ हमारे विद्यार्थियों को हमारे बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए हम सेंट जेवियर्स में लाते हैं। मैं आशा यह आशा व्यक्त करते हुए कि हमारे इस संघियों की शिक्षा पद्धति में और भी आगे बढ़ाने के लिए सेंट जेवियर्स कॉलेज स्कूल महारो और भी हमेशा उत्साह के साथ कॉन्फिडेंस के साथ और आगे बढ़ते रहेंगे। और हम प्रशासन के लिए मैं अपना दिल से धन्यवाद देते हुए यहीं पर अंत करता हूं। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। Going to stage a Hindi drama, Rakdan. सुबह का समय
गांव के सरपंच चौधरी रणबीर सिंह आंगन में पूरे मनोयोग से दांतोन कर रहे हैं। उनका हाथ दांतों पर दांतोन ऐसे फिर रहा है जैसे कोई मंजा हुआ कलाकार सारंगी पर गज फिर रहा हो। अरे निरुआ, सुबह सुबह कहां मर गया रे? मालिक, मैं तो यही हूँ आपके चरण कमल में। बस बस, ज्यादा चापलूसी मत कर, जरा एक लोटा पानी तो ले आ। मालिक, वो तो मैं कब का ले आया, मैं सब जानता हूँ, आपको कब क्या चाहिए? मालिक, ये लीजिए आपकी मनपसंद अदरक वाली चाय, ढेर सारी मलाई के साथ। वाह, तूने तो आज तबीयत खुश कर दी। जरा ये तो बता, गांव में क्या चल रहा है? मालिक, वे जो है ना पिछले गली में पीले कोठी वाले, उनका मंझला लड़का 10 लाख रुपए नगद और अपने अम्मा की जेवर लेके बंबई भाग गया हीरो बनने। अरे, तब तो सेठ जी की नाक कट गई होगी, अच्छी बदनामी हो गई। कहां मालिक, वे तो ऐसे दिखा रहा जैसे कुछ हुआ ही नहीं। क्या जमाना आ गया है, लोगों को क्या जमाना आ गया है। क्या जमाना आ गया है, लोगों को जैसे समाज का डर ही नहीं रहा। दिनू, जरा घड़ी तो देख, कितने बज गए, अभी तक दरबार वाले हमारे आए नहीं हमारे घर पे। जैसे उन लोगों का कोई काम ही नहीं। मालिक, वे लोग आ रहे होंगे, देखिए पंडित रामदास के साथ कमल और रफीक आ रहे हैं। राम राम पंडित जी। राम राम। अरे दिनुआ, जरा पंडित जी के लिए दौड़ कर कुर्सी तो ले आ। बैठिए पंडित जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पंडित जी, 5 लाख। चौधरी जी, बड़प्पन तो आपका छू नहीं गया, जब भी मिलते हो पहले आप ही अभिवादन करते हो। पंडित जी, हमारे चौधरी जी तो ब्राह्मण का बड़ा इज्जत करते हैं। हाँ भाई, बताओ अब क्या चल रहा है गांव में? सब आपकी दया है, इस बार आपके आशीर्वाद से हमारे इलाके में बारिश भी अच्छी हुई। अजी हुजूर, आपने जो आया सर, आपने जो गरीब किसानों के लिए सरकारी कार्ड मंगवाया था ना, वो भी ब्लैक मार्केट में अच्छी क्वालिटी, अच्छे दाम पर बिका है, वो भी अच्छी क्वालिटी का था। इस बार फसल काफी अच्छी हुई हुजूर। तो ये अच्छी बात है। अरे दिलुआ, चौधराइन से कह कर सबके लिए नाश्ता पानी का व्यवस्था कर, मेरे लिए कोई सेवा हो तो बताए, मैं तो आप लोगों का सेवक हूँ। सरपंच जी, आपके दिवाली के बाद अपनी बिटिया का लगन निकाला है, तैयारी के लिए थोड़े बहुत रुपये मिल जाते तो आपकी बहुत मेहरबानी होती। अरे ये तो बहुत खुशी की बात है। दिनू, कमल को तिजोरी से पैसे दे दियो और कागज पर दस्तखत भी ले लियो। आइए डॉक्टर बाबू, क्या बात है, आपका चेहरा बुझे हुए पावर कट गाजियाबाद जैसा क्यों लग रहा है? डॉक्टर बाबू, बिहार में छुट्टियां मनाने तो नहीं गए थे? बस पंडित जी, अब तो आप ही मजाक करने लग गए हैं। तो बतलाइए ना क्या बात है, शायद हम आपकी कुछ मदद कर सके। आज स्वैच्छिक रक्तदान दिवस है और हमारे गांव में भी रक्तदान शिविर लगाने का आदेश सरकार से आया है। हमें 500 बोतलों का लक्ष्य दिया गया है। डॉक्टर बाबू, बोतलों की क्या कमी है? आप कहे तो चौधरी जी के भट्टी से चांदी धार का माल जिस नाम पे चाहे उसे भिजवा देते हैं। अरे मैं शराब की नहीं,
खून की बोतलों की बात कर रहा हूँ जो इस रक्तदान शिविर में मिलेंगी। डॉक्टर बाबू, गोदान, अंदान, स्वर्णदान और तुलादान तो सुना है, पर आपके इस रक्तदान शिविर में इस ब्राह्मण को कौन सा दान मिलेगा? पंडित जी, यहाँ आपको कुछ नहीं मिलेगा, बल्कि आप अपना खून देंगे। क्या बात करते हैं डॉक्टर बाबू, आज तक पंडित जी ने किसी को आशीर्वाद के अलावा कुछ दिया है जो आपको खून देंगे? वैसे भी इनके शरीर में खून है भी या नहीं, इस बार तो पंचायत बैठ सकती है। अरे दीनू, तू तो बड़ा शैतान हो गया है, पर ये मरी सरकार हमारा खून लेके क्या करेगी? क्या अमेरिका को बेचेगी? ये भी आपने खूब कही पंडित जी। हाँ भाई डॉक्टर, क्या घोटाला है? आपके द्वारा किया गया रक्तदान अमूल्य है और इससे किसी जरूरतमंद की जिंदगी बचाई जा सकती है। स्वस्थ एवं 18 वर्ष से अधिक आयु का कोई भी व्यक्ति 3 महीने के अंतराल पर अपना रक्तदान कर सकता है। स्वेच्छा से रक्तदान करने की व्यवस्था बहुत से देशों में सभ्यता और प्रगति का प्रतीक मानी जाती है। आपको तो रक्तदान करके गांव के सामने उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए, ताकि उन्हें रक्तदान के बारे में फैली भय एवं भ्रांतियों से मुक्ति मिले। पर यह खून तुम रखोगे कहाँ? यह खून ब्लड बैंक में सुरक्षित रखा जाता है। क्या हमारे खून पर ब्याज भी मिलेगा? नहीं, जैसे पिछली बार कलवा नाई को खून की कमी की शिकायत हो गई थी, या फिर अब्बास भाई को जीप एक्सीडेंट में काफी चोट आई थी तो उन्हें ऐसे ही ब्लड बैंक से खून दिया गया था। राम राम, तो तुम हमारा खून इस मलेच्छों और छोटी जात के लोगों को दे दोगे? ना बाबा ना, हम तो अपना पवित्र रक्त तुम्हें ना देंगे। हम तो उस वीर को दूर से भी ना देखेंगे, नहीं तो हमें गंगा जी में स्नान करना जाना पड़ेगा। हे भगवान, क्या कलयुग आ गया है। हाँ भाई डॉक्टर, हम भी अपने बहादुर पुरखों का खून जो हमारे रगों में दौड़ रहा है वो किसी अहरे गहरे को नहीं देंगे, और वैसे भी हमें सुई लगवाने से बड़ा डर लगता है। हाँ डॉक्टर बाबू, हमारे चौधरी जी को तलवार बरसे के घाव खाने पड़े तो शायद शायद हंसते हंसते खा लेंगे, वैसे भी अब तक ऐसा मौका नहीं आया है। अरे दिलवा, तू हमारा मजाक ना उड़ा। डॉक्टर बाबू, हम इस गांव के सरपंच हैं, हम आपको आदेश देते हैं कि गांव के सभी मर्दों का खून जितना चाहे उतना ले लें, पर हाँ औरतों और बच्चों को छोड़ दें। पर हमारे देश के नेता तो खून बहाना तो जानते हैं, पर अपना नहीं जनता का, चाहे वो धर्म के नाम पे हो या सीमा पर लड़ाई हो। पर आज रक्तदान की बात सुनकर तो गांव के सभी मर्द खेतों में जा चुके हैं। आपको तो रक्तदान करके गांव के सामने उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए। आपका कितना नाम होगा, पेपरों में फोटो भी छपेंगी। ना भाई ना, हमसे काम ना होने का। आप चाहे तो इस दिनू और कमल को अपने साथ ले जाए। दिनू का खून तो नहीं ले सकता, इसको 4 महीने पहले ही पी लिया हुआ था। ना मालिक, इस गरीब पर ये जुल्म मत कीजिए, मैं तो बाल बच्चे वाला हूँ, अगर मुझे कुछ हो गया तो उनका क्या होगा? कमल, तुम मुझे खून दो, मैं तुझे कर्जा दूंगा। मालिक, आपको तो दुनियादारी की बिल्कुल भी समझ नहीं है। विधानसभा के चुनाव होने ही वाले हैं और पिछले MLA जेल में है, अब कोर्ट की आदेश की वजह से चुनाव में खड़े नहीं हो सकते। तो तुझे क्या लगता है कि पार्टी मुझे टिकट देगी? वही तो बता रहे हैं, अभी अभी शहर से फोन आया था, शाम को पार्टी के बड़े नेता यहाँ आ रहे हैं आपसे बात करने। अरे बेवकूफ, तो तूने पहले क्यों नहीं बताया? अब मैं क्या करूँ? करना क्या है, आंगन में बूढ़ा गधा और दरवाजे पे मरियल सा कटखुना कुत्ता बैठा है, मैं उसका खून निकाल कर दवा खाने में आपके नाम में जमा करा देता हूँ। क्या कहता है, कुत्ते और गधे के खून मेरे नाम से जमा करवाएगा? जानवर है तो क्या हुआ, खून तो उनका भी लाल है। चलो तुम कहता है तो यही सही, चलो शाम की तैयारियां करें। डॉक्टर बाबू, जरा खून लेने की मशीन तो दीजिए, आपको चौधरी जी की 2-4 बाल्टी ताजा ताजा खून ला देते हैं। ये मशीन ले जा, पर ज्यादा खून मत निकालना। मैं भी तेरे साथ चलता, पर यहाँ पर कोई नहीं है और पता नहीं सर से कब बड़े डॉक्टर आ जाएं। पर तू खून निकाल तो लेगा। आप तनिक भी फिकर ना करें, चौधरी जी के साथ रहते रहते आदमी तरह छोड़िए, जानवर का भी खून अच्छी तरह से निकालने आ गया है।
ऊपर। पर चौधरी जी का ब्लड ग्रुप क्या है? ये ब्लड ग्रुप क्या हुए हैं मुझे तो नहीं पता, समझ लो जो गधे और कुत्ते का हुए हैं वही होगा। मजाक मत करो, मैं अभी टेस्ट कर लूंगा। शहर से बड़े डॉक्टर आ रहे होंगे, तू अब जा। हेलो डॉक्टर विनय, आप कैसे हैं? सर मैं अच्छा हूँ, आप कैसे हैं? बढ़िया हूँ। ये रक्तदान शिविर कैसा चल रहा है? ठीक चल रहा है सर, अभी अभी चौधरी जी 2 बोतल खून दे गए हैं, बाकी लोग भी आ रहे हैं। बहुत बढ़िया, तब तो तुम्हारे प्रमोशन की सिफारिश करनी पड़ेगी। तब तक मैं ऑपरेशन थिएटर में रहता हूँ। ठीक है सर। डॉक्टर बाबू, डॉक्टर बाबू, डॉक्टर बाबू, गजब हो गया, चौधरी जी नहाते वक्त फिसल पड़े और उनका सर फट गया। अरे तो ये जल्दी से ऑपरेशन थिएटर में ले चलो। और दीनू तुम ये दवाई और इंजेक्शन लेते आओ। अरे इनका तो बहुत सा खून बह गया है, इन्हें तो खून चलाना पड़ेगा। डॉक्टर विनय तुम इनका ब्लड ग्रुप चेक करो और ब्लड बैंक में स्टॉक चेक करो। इनका ब्लड ग्रुप तो पता नहीं है, पर अभी अभी इन्होंने 2 बोतल खून भिजवाया था। वही इन्हें चढ़ा दो, जल्दी करो। ठीक है। डॉक्टर बाबू गजब हो गया, आपने तो चौधरी जी को गधे और कुत्ते का खून चढ़ा दिया, अब क्या होगा? तीनू तुम चुप रहो, यह बात अगर डॉक्टर वाधवा और सबको पता चल गई तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा, मेरी नौकरी जाएगी सो अलग, डॉक्टरी का सर्टिफिकेट भी छीन जाएगा। आज का दिन निकल जाने दो, कल कुछ करते। पर कल तक ये गधे और कुत्ते का खून क्या रंग दिखाएगा, भगवान ही जाने। कुछ नहीं, अब चौधरी के शरीर में आदमी के साथ साथ गधे और कुत्ते का खून भी दौड़ेगा। इनका दिल जिस किसी का भी खून पंप करके शरीर में भेजेगा ये वैसा ही बर्ताव करेंगे। अच्छा डॉक्टर विनय मैं चलता हूँ, मुझे और भी काम है। ठीक है सर। तेजो रेजो, अरे दिनवा, दिनू जी महाराज कहाँ हैं आप, जरा हमें एक गिलास पानी तो दीजिए। अरे कौन बोल रहा, देखते नहीं मालिक सो रहे हैं, आ गए भीख मांगने। ढेचू ढेचू, अरे दिनू जी महाराज ये तो मैं हूँ, मुझे एक गिलास पानी तो दीजिए। अरे बाप रे, ये तो मालिक अंदर का गधा बोल रहा है। वह वह, अगर ठीक से काम नहीं किया तो तेरी हड्डियां के साथ तेरी पोटियां भी खा जाऊंगा। ये तो कटखाने कुत्ते की आवाज लगती है, पानी अभी लाते हैं मालिक। अरे दीनू की औलाद, पानी लाने के है या बनाने, हम तेरी सब चाल समझते हैं। तू सोचता होगा कि मालिक पानी न पीने से मर जाएगा और सारी जायदाद तेरी नाम हो जाएगी। काहे गुस्सा करते हैं मालिक। वाह वाह वाह, लीजिए पानी। पहले तो एक मालिक से निपटना तो जानते थे, पर अब 3-3 मालिक से कैसे निपटूं? चौधरी जी, कुत्ता, गधा। कुछ कहा तूने? नहीं मालिक। देख जरा पार्टी है कमान से अभी तक आए क्यों नहीं? आप भी कहाँ आ गए? मेरे मानते तो मेरे साले के फार्म हाउस पे चलते, थोड़े मौज मस्ती करते हैं और एमएलए का टिकट भी फाइनल कर देते हैं। काम का काम, आराम का आराम। पर तुम्हारे साले के ऊपर किस प्रदेश की अदालत में मुकदमा चल रही है या किस थाने में केस दर्ज, सभी घराएं तो लग चुकी है, अब तो लगता है कि संविधान के संशोधन में नई घराएं बढ़ानी पड़ेगी।
वो तो समाज सेवा है और आज हमारा सारा समाज कीचड़ बन चुका है। उसे साफ करने में अपने ऊपर कीचड़ उछलेगा ही। बस बस, ज्यादा उसकी पैरवी ना करो। अब चौधरी जी को ही देख लो, कितना सभ्य, सुशील, मेहनती और कर्म कार्यता है। ऐसे आदमी तो सिर्फ मास्टर बन सकते हैं। नेता बनने के लिए कौवे जैसे सयाना, सियार जैसी घाग, सांप जैसी जहरीली और बाघ जैसा होना चाहिए। बस बस, ज्यादा हमारी तारीफ ना करो, तुम तो पूरा चिड़िया घर ही नेताओं से भर दोगे। और आप इन्हें सभ्य, सुशील, विनम्र, ना जाने क्या क्या कह रहे थे। तुम चुप रहो। आइए केसरी सिंह, हमारे घर जो पधारे। चौधरी जी, ये सर पर चोट कैसे लगी? ढेचू। शायद चौधराइन का बेलन चल गया होगा। जो आदमी अपनी बीबी से मार खाता होगा वो नेता कैसे बन सकता है? मेरे साले को ही देख लीजिए, पहले तो दो दो बीवियों को जला दिया और अभी तीसरे की बारी है। अब क्या बताएं, कल रात हमारे गांव में विदेशी आतंकवादी घुस आए थे और उन्हें भगाने में मालिक को ये चोट आ गई। आपको तो परमवीर चक्र देना होगा। वह वह, मुझे किस चक्र में डालने की बात कर रहे हो बुढ़ऊ? खुद तो कब्र पैर लटके हैं, फिर भी अध्यक्ष बने बैठे हो, जरा दूसरे पीढ़ी का मौका भी तो दो। यही बात तो मेरे साले ने भी कही थी, उसे टिकट दे दीजिए। हम तो आपको अच्छा आदमी समझते थे। बुढ़ऊ, तुम हो गए हो सठिया, पैरों में है गठिया, उठती नहीं लठिया, पूरे हो आदमी तुम घटिया। वाह मालिक, क्या तूफ मिलाई है। इंसान दिल खुश कर दिया। एक बार फिर बोलिए। आप तो बड़े ही बेदम हैं। हम तो आपको काबिल समझकर जनता का कुछ बोझ देना चाहते थे। मुझे और बोझ उठाने का भी मैं नहीं रहा। मैं तो चाहता हूँ कि मुझसे ये सरपंची भी ले ली जाए, फिर मैं घास के मैदानों में जाऊं, खेतों में जाऊं, खूब घास खाऊं, धूल मिट्टी में लेट लगाऊं। घास खाने वाले तो पहले ही खा चुके हैं। लगता है कि आपसे भी सरपंची वापस लेनी ही पड़ेगी। मालिक तो धोबी का कुत्ता हो गए, घर का ना घाट का। ढेचू, मैं कुत्ता थोड़े हूँ, मैं तो गधा हूँ। चलिए मेरे साले के फार्म हाउस पे चलते हैं, थोड़े मौज मस्ती करते हैं और घास, माफ कीजिएगा, हलवा पूरी खाते हैं। हम जाते हैं दिल्ली, हाई कमान का पूरा रिपोर्ट देंगे। चलो, अरे आप क्यों नाराज होकर जा रहे हैं? अरे दिनू, क्या हो गया? क्या से क्या हो गया? चलो दिनू, आज तो चौधरी जी के रक्तदान के बाद गांव वालों में तो होड़ी लग गई है, काफी खून इकट्ठा हो चुका है। अब हम डायलिसिस करके चौधरी जी का सारा खून ही बदल देंगे। हाँ डॉक्टर बाबू, इस बार चौधरी जी को किसी पढ़े लिखे और सभ्य आदमी का खून चढ़ाइएगा। बिल्कुल। आज मैं समझ गया रक्तदान के महत्व। अब मैं खुद साल में 2 से 3 बार रक्तदान करूंगा और लोगों को प्रेरित करूंगा। Jingle, jingle.
Give me a song to sing. Give me a song to sing. Give me a bell to ring. Give me guitar to play. Give me guitar to play. Give me a God to pray. Perform a group dance titled Jabra Fan. Any of the families? How many stars in this belly? What will she? عمل فولو في تويتر مباقي كان في فيسبوك نجاوب احسن من جوجل شتعملتي فيا في مرنكي انا غير ساهي حتى في حلامي غير ساهي هبلتيني اه يا ويلي جننتي فيا انت مهما تكون القفل انا اللي عندي الحل مشاكل الى صارو انا نشيل الحيرة انت في قلبي الموبايل اللي عرفو من الناس غير اتصلوا بيا
तेरा हायर जबरा होइर जबरा फैन हो गया मैं तेरा हायर जबरा होइर जबरा फैन हो गया वो तुझे देखते ही दिल में धड़कन हो गया मैं तेरा हायर जबरा होइर जबरा फैन हो गया وخلبي دقن قول حق حتى في الحب نجا قول هاتشي هادي صرحتي انا بغير دماغي طير لي الى سمعت شي هضرة يا صاحبي هاي هاي وناري هاي هاي حتى جيراني قالوا لي وليت انسان مختل عقلي انا تيرا هاير جبرا هاير جبرا فان هو گیا تيرا هاير جبرا هاير جبرا فان هو گیا او تجھے دیکھتے ہیں دل میں دھڑکن ہو گیا تيرا هاير جبرا فان هو گیا ستائلك عجبني باهي كلك يا عمري زاهي تفهمين انا وانت بالواي فاي كل مرة كل حدود نخطيها بسببك معديها غامر بحياتي انا ما نوقف بالمرة كلمة منك نسمعها راها تأثر فيا انت وحدك ليا انت في قلبي هدية عينيك اللي شغلوني خلوني داوني على والديا ما ترى هاير جبرة هاير جبرة فانا هو غيا ما ترى هاير جبرة هاير جبرة فانا هو غيا देखते ही दिल में धड़कन हो गया मैं तेरा हायर जबरा फैन हो गया वेरी वेरी गुड थैंक यू टू द बॉयज एंड नाउ द गर्ल्स आर गोइंग टू एंटरटेन अस with Nagari Sang Dhol Baje. Get out!
अब चल आजा रे थर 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 हाँ कांपे थर थर हाँ डर डर जी से डर अब ना was every bit as good as the boys. And now we have a change of style with our fusion dance. Going to the No, but I gotta do to show these girls that I own them. Some call me Nicki, I'm some call me Roman. Caesar, please, I'm a visa. Just happy to not eat my own sneaker. See, that's all I do. If you need a bad bitch, let me call a few. I'm someone and I'm little mini 36 out. I see some good girls, I'ma turn them out. Okay, bottle, sip, bottle, guzzle. I'm a bad bitch, no muzzle. Bottle, sip, bottle, guzzle. I'm a bad bitch, no muzzle. They call it, they call it. Keep body, body, body. Deal it, get it, they call it. Yeah.
गई पल कर गई चूस चल Zubi Doo.
शखों पे पत्ते गा रहे हैं, फूलों पे भवरे गा रहे, दीवार किरणे गा रहे हैं, ये पंछी गा रहे। वो बगिया में दो फूलों की हो रही है गुफ्तगू, जैसा फिल्मों में होता है हो रहा है हूबहू। आई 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 सुबी दुबी पंपा
have done yourself and all of us proud. A great annual day. And now it is my great pleasure to hand over to Father Thomas Carter to propose the vote of thanks. First and foremost, I would like to give thanks to God, the Almighty, with my whole heart for his steadfast love and the faithfulness. He has blessed this day with his abundant love and grace. My sincere thanks to our Honorable Chief Guest, Father Solomon, Director and Superior of Johar, Dumka. In the midst of various activities and works, sharing your valuable time as well as encouraging our students and parents with your thought-provoking words. On behalf of our institute and the management, I sincerely thank you, Father. I would like to express my heartfelt thanks to and gratitude to our humble secretary, Father Nirmal Raj, a lifelong educationalist, who is constant support and encouragement to us. He is a very generous person when it comes in terms of institute and for the growth of the students. We thank you, Father Nirmal, for your generosity and guidance. My sincere thanks to our Father Principal, Charles, who has been inspiring and guiding as well as giving us this opportunity to make this day with this successful. Thank you, Father Charles. A teacher affects eternity. He can never tell where his influence stops. Let us remember, one book, one pen, one child, and one teacher can change the world. A good teacher can inspire hope, ignite imagination, and instill a love of teaching. Dear teachers, your hard work has been put as manure for the growth of our students. I sincerely thank you for your love and the hard work for this institute and bringing this day in a very successful manner. No student ever attains every eminent success by simply doing what is required of him, but by 3 P's: persistence, perseverance, and patience. Dear students, you have proved yourself how talented you are and how innovative you are. Today, I sincerely thank all the participants who have put a lot of effort and practice to bring this day in a beautiful and successful manner. I also would like to thank all the co-workers, non-teaching staffs. They have done a marvelous job today. And I at last thank each one of you, my dear guests. मैं अंतिम में सारे गार्जियन लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ. आप लोग यहाँ आके हमें इस दिन को बहुत पूरी तरह खुशी अनुभव हुई है आप सबों को देख के. इसलिए मैं अपने दिल से आप सबों को धन्यवाद देना चाहता हूँ. अंत में एक दो तीन बात मैंने बोलना चाहता हूँ न्यू एडमिशन के बारे में. हमारे सेंट जेवियर स्कूल में न्यू एडमिशन जा रही है. क्लास LKG से क्लास 8वां तक न्यू एडमिशन जा रही है. वो 22 फरवरी तक जाते रहेगी. अगर किसी को एडमिशन फॉर्म लेना है तो स्कूल ऑफिस में आके ले सकते हैं. और एक तो अनाउंसमेंट है कॉलेज प्रिंसिपल के ओर से और एक तो निवेदन है कि प्लस टू के लिए जब ये सरकारी एग्ज़ाम पूरी होगी उसके बाद न्यू एडमिशन के लिए कॉलेज के लिए
कॉलेज के बच्चों के लिए फॉर्म लेने के लिए जा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग ऑफिस से संपर्क कीजिए। आई वुड लाइक टू थैंक ईच एंड एवरी वन ऑफ यू मेकिंग दिस डे ब्यूटीफुल, पेशेंटली वेटिंग एंड वॉचिंग अवर स्टूडेंट्स प्रोग्राम। Thank you very much, one and all. We do the subi dubi pam pa, da subi dubi param pa. Subi dubi na chet yo pagal subi ma. Subi dubi, subi dubi, not check your phone.